कुछ ऐसे पक्षियों की आवाजें जिन्हें आप पहली बार सुनोगे। सबसे पहले कैसोवरी, जिसकी आवाज सुनकर कोई भी डर सकता है। नेक्स्ट स्क्रीमिंग पीहा, इसकी आवाज तो किसी सायरन से कम नहीं लगती। नेक्स्ट ऑस्ट्रेलियन बस्टर्ड, जिसकी भयानक आवाज डायनासोर से कम नहीं है। नेक्स्ट ग्रे पीकॉक फीजेंट, जिसकी आवाज सुनने में बहुत ही प्यारी है।